बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड 8 दैट इज़ P9, वेलकम टू योर केमिस्ट्री क्लास। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस थ्री टॉपिक्स विद द सेम टॉपिक, दैट इज़ एटॉमिक मैसेज, मॉलिकुलर मैसेज एंड द फॉर्मूला मैसेज। एंड व्हेन एवर यू विल रिप्रेजेंट द एटॉमिक मैस, मॉलिकुलर मैस एंड द फॉर्मूला मैस इन ग्राम्स, इट विल बिकम योर वन टॉपिक रिलेटेड टू द मैसेज इन ग्राम्स। And these three subtopics are given in chapter number 1 on page number 17. So it is a very short topic. So for this purpose, you have to know about that all substances are made up of atoms, molecules or formula unit. For example, if I'll say that if any substance is made up of atom, then what does it mean? For example, carbon is an element or substance, it is made up of carbon atom. In the similar manner, if I'll say that a substance is made up of molecule, then for example hydrogen is a molecule, hydrogen gas is a molecule, so I'm writing here hydrogen molecule. Clear? So hydrogen molecule is represented by H2. In the similar manner, water is a substance which is actually made up of molecules. Which molecules are present in it? And the formula of water is H2O. So one molecule of water represents hydrogen gas in it and oxygen as well. So it is basically the combination of two molecules together, hydrogen gas and oxygen gas. And the third example is related to the formula unit. And what is formula unit? For this purpose you need to write sodium chloride, which is an ionic compound, and having formula NaCl. It means that substance is sodium chloride, which is made up of its formula unit. And what is the formula unit? Formula unit is NaCl, in which Na represents the positive ion while the chloride represents the negative ion. So different sort of substances are made up of atoms, molecules and formula unit. And their masses are referred to as atomic masses, molecular mass and formula mass respectively. Now, if a substance is made up of atom, it means it is representing its mass in the form of atomic mass. अगर आप किसी substance के mass को represent करना चाह रहे हैं, किसी substance के ऐसे mass को जो कि atom से मिलकर बना है, तो it will be called atomic mass. और अगर substance molecule से मिलकर बना है, तो उसका mass कहलाएगा molecular mass. और अगर ये किसी फॉर्मूला यूनिट से मिलकर बना है, तो इसका मास क्या कहलाएगा? फॉर्मूला मास, जो आप प्रीवियस लेसन में अपने कर चुके हैं. नाउ अगर हम सारे मैसेस को रिप्रेजेंट करें इन टर्म्स ऑफ यूनिट, तो हमने पढ़ा था रिलेटिव एटॉमिक मास भी पढ़ा था, बट द मेन यूनिट इन विच वी कैन रिप्रेजेंट ऑल दीज मैसेज इज AMU. एंड वॉट इज AMU? It is atomic mass unit. Atomic mass unit. So all these masses are represented or expressed in terms of atomic mass unit. But these masses can also be expressed in some other unit as well. And when the masses are represented in terms of grams, when all these masses are represented in terms of grams, then it will become, all these formula will become or masses become gram atomic mass, gram molecular mass and gram formula mass. So main theme, main concept of the today's topic is based on these three subtopics. So first topic is gram atomic mass. Now you need to write down the definition first, that how you will define gram atomic mass. Definition. So the atomic mass of an element, the atomic mass of an element
जब किसी भी एलिमेंट के एटॉमिक मास को, जो ऑब्वियसली वो किससे मिलकर बना है, एटम से मिलकर बना है, एक्सप्रेस्ड इन, जाहिर किया जाता है किस में, इन ग्राम्स में, क्योंकि हम ग्राम एटॉमिक मास डिस्कस कर रहे हैं, देन इट इज़ कॉल्ड ग्राम एटॉमिक मास। इसे क्या कहा जाता है? ग्राम एटॉमिक मास इसे कहा जाता है। बहुत ही इजी और बहुत ही आसान इजी डेफिनेशन आपके लिए, कि किसी भी एलिमेंट के एटॉमिक मास को जब ग्राम्स में जाहिर किया जाता है तो ये ग्राम एटॉमिक मास बन जाता है, ये ग्राम एटॉमिक मास कहलाता है। एंड इन अदर टर्म इट इज़ आल्सो कॉल्ड, इसको मोल भी कहते हैं, इट इज़ आल्सो कॉल्ड अ मोल। सो ग्राम एटॉमिक मास का दूसरा नाम क्या है? ग्राम मोल, ग्राम मोल भी आप इसको पढ़ सकते हैं, या सिर्फ मोल पढ़ना भी काफ़ी होगा। नाउ एग्जाम्पल्स ऑफ ग्राम एटॉमिक मास, सम ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ ग्राम एटॉमिक मास आर गिवन हियर, लाइक वन ग्राम एटम, क्योंकि हम ग्राम एटॉमिक मास कर रहे हैं तो ग्राम एटम, सो 1 ग्राम एटम ऑफ हाइड्रोजन इज इक्वल्स टू किसके बराबर होगा? पहले तो आपने इसकी वैल्यू को इक्वलाइज करना है, इसका जो एटॉमिक मास है वो लिखना है, यानी किसका? हाइड्रोजन का। 1.008 ग्राम्स अप्रॉक्सीमेटली इज द एटॉमिक मास ऑफ हाइड्रोजन, एंड इट इज़ रिप्रेजेंटेड इन ग्राम, दैट्स व्हाई इट इज़ राइट डाउन हियर 1.008 ग्राम। एंड विच इन टर्न इक्वल्स टू द मोल, कितने मोल के बराबर होगा? 1 ही मोल के बराबर होगा, सो वी कैन ऑल्सो राइट 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन। सो दिस विल बिकम द फर्स्ट एग्जाम्पल ऑफ हाइड्रोजन, एंड नाउ द सेकेंड एग्जाम्पल इज 1 ग्राम, टेक अनदर एग्जाम्पल ऑफ एनी एटम, अपनी चॉइस से भी आप ले सकते हैं, 1 ग्राम एटम ऑफ कार्बन दिस टाइम इज इक्वल्स टू, वॉट इज द एटॉमिक मास ऑफ 1 कार्बन एटम? इट इज 12। If it is expressed in gram, it will become the 12 gram, and the 12 gram of 1 carbon atom is equals to 1 mole. It doesn't mean कि हम यहाँ लिखेंगे 12 mole, 12 mole of carbon. हमने क्यों नहीं लिखा यहाँ पर 12 gram, 12 mole? क्योंकि किसी भी एक atom का जो वज़न जितना भी होगा वो उसके 1 mole के बराबर होगा। Take another example. For example, आप ले लें 1 gram एटम ऑफ ऑक्सीजन, 1 ग्राम एटम ऑफ ऑक्सीजन, एंड वॉट इज द एटॉमिक मास ऑफ 1 ऑक्सीजन एटम? इट इज 16 ग्राम्स। सो आई एम नॉट राइटिंग हियर 16 मोल, क्यों? क्योंकि एक एटम है, अगर एक से ज़्यादा एटम होगा तो आपने उसके लिहाज से उसको मल्टीप्लाई कर देना है। सो सिक्स ऑक्सीजन का अगर एक एटम है और इसका एक एटम का वज़न 16 ग्राम के बराबर है तो ये 1 मोल ही के बराबर लिया जाएगा, 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन, बिकॉज वी आर टॉकिंग हियर अबाउट द एटम्स, नॉट मॉलिक्यूल्स और नॉट एनी फॉर्मूला यूनिट। Clear? So these are some of the examples of gram atomic masses of substances. Second category of masses is related to the gram molecular masses, or only you can write gram molecular mass. Now for this purpose you need to write down the definition first. How you will define the gram molecular mass? So very simple definition, only you have to memorize the first one and the rest of the definition will be easy for you. So gram molecular mass is the molecular mass, not the atomic mass this time, the molecular mass of a compound. लास्ट टाइम आपने जो डेफिनेशन की थी उसमें क्या था? ग्राम एटॉमिक मास में द एटॉमिक मास ऑफ एन एलिमेंट, नाउ दिस टाइम मॉलिक्यूल है तो इसका मतलब है मॉलिक्यूल क्या बना रहा है? एक कंपाउंड बना रहा है। तो मॉलिक्यूलर मास ऑफ अ कंपाउंड एक्सप्रेस्ड इन, ये लिखना ज़रूरी होगा अदरवाइज डेफिनेशन रॉन्ग होगी आपकी, एक्सप्रेस्ड इन ग्राम्स इज कॉल्ड
ग्राम एटॉमिक की जगह आप वर्ड इस्तेमाल करेंगे ग्राम मॉलिक्यूलर। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज चेंज होंगी और आपकी नेक्स्ट डेफिनेशन बन जाएगी। मॉलिक्यूलर मास था आपका पहली डेफिनेशन में, एटॉमिक मास था आपने इसको रिप्लेस किया मॉलिक्यूलर मास से। कंपाउंड था पहली डेफिनेशन में, एलिमेंट था। एक्सप्रेस इन ग्राम विल रिमेन सेम इज कॉल्ड ग्राम, वहाँ पर था एटॉमिक मास, यहाँ पर मॉलिक्यूलर मास। एंड इट इज़ आल्सो कॉल्ड अ मोल, इसको भी आप दूसरे टर्म्स में मोल कह सकते हैं। सो इट इज़ आल्सो कॉल्ड अ मोल। नाउ एग्जांपल्स, सम ऑफ द एग्जांपल व्हिच यू हैव टू राइट डाउन रिलेटेड टू द ग्राम मॉलिक्यूलर मासेस। सो फर्स्ट वन फॉर यू इज ग्राम, दैट इज 1 ग्राम मॉलिक्यूल ऑफ वाटर हैविंग फॉर्मूला H2O इज इक्वल्स टू, व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ वाटर, H2O। आप लिख भी सकते हैं बिकॉज इन केमिस्ट्री यू हैव टू टेक हेल्प फ्रॉम द सिंबल्स एंड फॉर्मूला। सो 1 ग्राम मॉलिक्यूल ऑफ वाटर इज इक्वल्स टू 18 ग्राम्स, विच इन टर्न इक्वल्स टू 1 मोल ऑफ वाटर, 1 मोल ऑफ वाटर। इन द सिमिलर मैनर 1 ग्राम मॉलिक्यूल ऑफ H2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड इज इक्वल टू, फाइंड आउट द मोलर मास फर्स्ट। मोलर मास आपने निकालना है किस तरीके से, 2 प्लस 16 एंड 16 फोर 64, सो इट इज़ 98 ग्राम इज इक्वल्स टू, एंड 98 ग्राम ऑफ 1 ग्राम मॉलिक्यूल ऑफ H2SO4 इन टर्न इक्वल टू 1 मोल ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड। नाउ टेक एनी अदर एग्जांपल रिलेटेड टू ग्राम मॉलिक्यूलर मास, आप कोई और एग्जांपल भी ले सकते हैं इसके लिए। फॉर एग्जांपल 1 ग्राम मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड CO2, सो फॉर दिस पर्पज यू मस्ट नो द मॉलिक्यूलर मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन 12 एंड ऑक्सीजन 2 एटम्स हैं, 16 16 32 32 प्लस 12 44 ग्राम्स। सो 44 ग्राम्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन टर्न इक्वल्स टू 1 मोल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। सो दीज आर 3 एग्जाम्पल्स रिलेटेड टू ग्राम मॉलिकुलर मास। नाउ थर्ड एंड द लास्ट कैटेगरी इज ग्राम फॉर्मूला मास, ग्राम फॉर्मूला मास। एंड डेफिनेशन ऑफ ग्राम फॉर्मूला मास इज, डेफिनेशन ग्राम फॉर्मूला मास इज एक्चुअली द फॉर्मूला मास ऑफ एन आयनिक कंपाउंड, इट इज द फॉर्मूला मास ऑफ एन आयनिक कंपाउंड। अब अगेन आप देख सकते हैं कि हमने टर्मिनोलॉजीज चेंज किए हैं किस तरह से, कि फॉर्मूला मास है तो फॉर्मूला मास ऑफ एन आयनिक कंपाउंड बन गया, नॉट एन एलिमेंट और कंपाउंड। सिर्फ कंपाउंड की हम बात नहीं करें, आयनिक कंपाउंड्स ऑफ एन आयनिक कंपाउंड। एंड व्हेन इट इज़ एक्सप्रेस्ड इन और शोन इन, रिप्रेजेंटेड इन, जो भी आप लिख लीजिए, जब इसको जाहिर किया जाता है एक्सप्रेस्ड इन ग्राम्स, इट इज़ कॉल्ड और बिकम्स, क्या बन जाता है ये, ग्राम फॉर्मूला मास, ये बन जाता है ग्राम फॉर्मूला मास। क्लियर? नाउ एग्जांपल्स, नाउ एग्जांपल्स आर, फर्स्ट एग्जांपल इज रिलेटेड टू द आयनिक कंपाउंड, 1 ग्राम मॉलिक्यूल की जगह आपने क्या लिखना है, या किसी भी एटम की जगह, तो यहाँ पर वर्ड आ रहा है फॉर्मूला, तो 1 ग्राम फॉर्मूला ऑफ सोडियम क्लोराइड विच इज़ एन आयनिक कंपाउंड इज इक्वल्स टू 58.5 ग्राम्स। व्हाई? बिकॉज एटॉमिक मास ऑफ सोडियम इज़ 23,
वाइल द एटॉमिक मास ऑफ क्लोरीन इज़ 35.5, जब आप इसका सम अप करेंगे तो ये आएगा 58.5 ग्राम, दैट इन टर्न्स इक्वल्स टू 1 मोल, बिकॉज फॉर्मूला ग्राम फॉर्मूला मास इज ऑल्सो कॉल्ड, इट इज कॉल्ड और ऑल्सो कॉल्ड अ मोल, इट इज ऑल्सो कॉल्ड अ मोल. So here I am also writing 1 mole of sodium chloride के 1 mole के बराबर होता है इसका formula mass. Second example is related to again an ionic compound, and this time the compound is 1 gram formula of कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 इज इक्वल्स टू एटॉमिक मास ऑफ कैल्शियम 40 प्लस कार्बन 12 प्लस ऑक्सीजन 16, थ्री नंबर ऑफ एटम्स, 16 3 is 48, सो इट विल गिव यू आंसर 100 grams, विच इन टर्न इक्वल्स टू इट्स 1 mole ऑफ, और यू कैन राइट द सिम्बॉलिकली, सिर्फ सिंबल भी आप मोल का लिख सकते हैं, MOL, मोल ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट. वी कैन गिव सम अदर एग्जाम्पल्स एज वेल.